काफ़ी सारे शब्द हैं इंग्लिश में जो एक्शन दिखाते हैं, और उसमें लास्ट में ये वॉक में लास्ट में क है, स्टॉप में लास्ट में प साउंड है, लाफ उसमें लास्ट में एफ तो नहीं लिखा है लेकिन लास्ट साउंड फ निकलता है। लाफ की स्पेलिंग में एफ नहीं है लेकिन लास्ट साउंड फ आता है। पुश, तो पुश में लास्ट साउंड श आता है। वॉच, तो उसमें लास्ट साउंड च आता है। और जब उसके साथ हम ईडी ऐड करेंगे तो ईडी का साउंड ड नहीं लेकिन ट हो जाएगा। तो वॉक के साथ ईडी लगाएंगे तो वॉकड। स्टॉप में ईडी लगाने से उसका लास्ट पी डबल हो जाता है, वो ध्यान रखना है। वो डायरेक्ट पी के बाद ईडी नहीं लगेगा, वो लास्ट पी डबल हो जाएगा। स्टॉप्ड, लाफ्ड, पुश्ड, वॉच्ड। और एक बात ध्यान रहे, ये जो टी है वो टी हम थोड़ा आधा बोलते हैं, पूरा नहीं बोलते। वॉक्ड, स्टॉप्ड, लाफ्ड, पुश्ड, वॉच्ड, ऐसे ही टी पूरा नहीं बोलते। टी हम हाफ बोलेंगे। वॉक्ड, स्टॉप्ड, लाफ्ड, पुश्ड, वॉच्ड। तो ये हाफ टी या हाफ डी साउंड करने के लिए क्या करते हैं, जो हमारी टंग है, हमारी टंग की जो टीप है ना, जबान का जो टीप है, वो ऊपर की साइड वो चिपक के रह जाएगा, उसको नीचे नहीं गिरने देना है, तो हाफ साउंड निकलेगा। वॉक्ड, स्टॉप्ड, लाफ्ड, पुश्ड, Okay. वॉच्ड। What? ओके, तो इस तरह से प्रैक्टिस करते रहना है।